दोस्तों अगर आपके फ्री डिश यानी कि डीटीएच सेटअप बॉक्स में लगे पावर सप्लाई बोर्ड यदि खराब हो जाता है तो आप उसे ठीक करने की पूरा कोशिश करते हैं, लेकिन यदि प्रॉब्लम ज़्यादा होता है तो ऐसे में आपको पूरा पावर सप्लाई बोर्ड ही चेंज करना पड़ जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को डीटीएच की सेटअप बॉक्स में लगे पावर सप्लाई बोर्ड को कैसे चेंज करते हैं और उसका कनेक्शन कैसे करते हैं, पूरी प्रोसेस प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मैकेनिकल सर्च। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो झट से, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और लगे रहो डट के, क्योंकि आपके भाई का रिपेयर करने का अंदाज है जरा हटके। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो 3D का सेटअप बॉक्स है, उस पावर सप्लाई बोर्ड लगा हुआ है वह शॉर्ट सर्किट हो जाने के कारण खराब हो चुका है। तो दोस्तों ऐसे में क्या करना होगा, हम यहाँ पर ये जो पावर सप्लाई बोर्ड है उसको चेंज करेंगे और उसका कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका ऑन ऑफ स्विच लगा हुआ है और यहाँ पर इसका जो पावर सप्लाई बोर्ड लगा हुआ है। तो दोस्तों हमें इसे निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों निकालना कैसे हम आपको बताएंगे। दोस्तों आप यहाँ पर देख, यहाँ पर जो वायर कलर वाली जो वायर है उसका पट्टी लगा हुआ है। उससे पहले आपको यहाँ पर जो मदरबोर्ड में इसका वायर लगा हुआ है उसे खींचकर इस तरह से निकाल लेना है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो वायर लगा हुआ था उसे खींचकर निकाल दिया है इस प्रकार से। अब इसके बाद क्या करना है दोस्तों, ये जो पावर सप्लाई बोर्ड है उसके चारों कोनों में इस प्रकार का प्लास्टिक का पिन लगा हुआ है। तो उसे आपको निकालना कैसे, उसको आपको हाथों से दबाना है और जो पावर सप्लाई बोर्ड है उसे ऊपर की तरफ उठाना है। तो हम आपको निकाल कर दिखा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने ये जो पावर सप्लाई बोर्ड है 3D का उसे निकाल दें। अब यहाँ पर हम दूसरा नया वाला पावर सप्लाई बोर्ड लगाएंगे। तो दोस्तों ये वाला जो पावर सप्लाई बोर्ड है 3D का वो आपको मार्केट में 120 से 130 रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर ये जो वायर है उसे निकाल लेते हैं इस प्रकार से। अब दोस्तों इसे लगाना कैसे है, यहाँ पर ये जो पावर सप्लाई बोर्ड है उसके चारों कोनों में 4 होल दिए गए हैं और जहाँ पर दोस्तों प्लास्टिक पिन है उसके सीधे में रख लेना है और ऊपर से प्रेस करना है इस प्रकार से। तो आपका पावर सप्लाई बोर्ड यहाँ पर फिट बैठ जाता है। और उसके बाद क्या करना है, ये जो वायर की पट्टी आप देख रहे हैं उसको आपको मदरबोर्ड है उसमें आपको लगाना है। दोस्तों आप अगर इसको उल्टा लगाने की कोशिश करेंगे तो यह नहीं लगेगा। तो आप इसे उल्टा सीधा घुमा कर देख ले और यहाँ पर लगा ले तो यह आसानी से लग जाता है। अब इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, ये जो पावर सप्लाई का बोर्ड है उसमें दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें स्पीकर का जो पिन दिया गया है, मगर दोस्तों इसमें पहले से ही इसका कनेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों इसमें ऑडियो आईसी नहीं दिया गया है। यह कंपनी से इसी प्रकार से आया हुआ है। अगर आपके सेटअप बॉक्स में ऑडियो आईसी दिया गया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 10 वोल्ट का जो यहाँ पर डीसी सप्लाई होता है वहाँ से आपको कनेक्शन करना होगा। तो दोस्तों फिलहाल इसमें ऑडियो आईसी नहीं दिया गया है तो हम यहाँ पर उसका कनेक्शन छोड़ देंगे। तो हम यहाँ पर इसका जो वायर है उसका कनेक्शन ये जो पावर सप्लाई बोर्ड है उसमें करेंगे। तो दोस्तों आपको कनेक्शन इस प्रकार से करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका एसी सप्लाई के लिए 2 पॉइंट दिए गए हैं। यहाँ पर आपको फेज और न्यूट्रल देना है। आप किसी भी पॉइंट में फेज और न्यूट्रल दे सकते हैं। तो दोस्तों हम इसमें डायरेक्ट नहीं जोड़ेंगे, हम ये जो पावर वाली ऑन ऑफ वाली स्विच दिया गया है उसके साथ कनेक्शन करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा सप्लाई वाला जो वायर हमने लिया है उसका एक वायर को हम पावर सप्लाई बोर्ड है उसके एक पॉइंट में जोड़ेंगे और जो सप्लाई वायर का दूसरा वायर है दोस्तों उसे हम ये जो हमारा ऑन ऑफ स्विच है पावर वायर पर जोड़ेंगे। तो दोस्तों हम एक वायर को यहाँ पर पावर सप्लाई बोर्ड में जोड़ लेते हैं और इसका जो दूसरा वायर है दोस्तों उसे हम ये जो हमारा ऑन ऑफ स्विच है उसका जो एक टर्मिनल है वहाँ पर हम जोड़ देंगे और उसका जो दूसरा टर्मिनल होगा दोस्तों उससे हम वायर जोड़ेंगे एक छोटा सा और उसको पावर बोर्ड है वहाँ पर जोड़ देंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच के एक पॉइंट में जोड़ दिया है। अब हम छोटा सा एक वायर लेंगे इस प्रकार से। अब इस वायर को हम क्या करेंगे, जो ऑन ऑफ स्विच है उसका जो दूसरा टर्मिनल है वहाँ पर हम ये सोल्ड कर देंगे और सोल्डिंग करने के बाद इसका जो सिरा है उसे हम पावर सप्लाई बोर्ड है वहाँ पर दूसरा पॉइंट है वहाँ पर जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से हमारा जो 3D का सेटअप बॉक्स में लगे पावर सप्लाई का कनेक्शन है वह हो चुका है। तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको टेस्ट करके दिखाएंगे इसकी इसमें पावर आ रहा है कि नहीं। तो हम इसे अपने स्विच बोर्ड में लगा देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें पावर आ चुका है। तो आप इस तरह से अपने सेटअप बॉक्स में
पावर सप्लाई बोर्ड को लगा सकते हैं और उसका कनेक्शन करके आप इसका रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।